बिना मेहनत के अगर आलू का पराठा बनाना चाहते हैं तो आप इस विधि से बनाइए, बहुत आसान तरीके से बन जाएगा और बहुत ही अच्छा मुलायम सॉफ्ट आलू का पराठा बन के तैयार होगा। सबसे पहले आप आलू को उबाल लीजिए और अपने आवश्यकता अनुसार आटे को ले लीजिए। आटा एक कटोरा में ले लीजिए। उसके बाद उसमें आधा बारीक कटा हुआ प्याज, आधा चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी, आवश्यकता अनुसार नमक, और अगर आपके पास धनिया पत्ता है तो आप बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता। उसके बाद बॉयल आलू और आधा कप सूजी डाल के उसको मिक्स कर दीजिए। अच्छी तरह से उसको मिक्स करने के बाद आप उसको गर्म तावे में कोई भी ऑयल लेकर आप बना सकते हैं। बहुत ही सॉफ्ट पराठा बनकर रेडी हो गया। और इस पराठे का सबसे ख़ास बात यह है कि यह ठंडा होने के बाद भी उतना ही टेस्टी लगता है जितना गर्म में लगता है, और हमेशा ये सॉफ्ट रहता है।